बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टर्मेक्स मार्बल एडिसिव से जो है वो जॉइंट्स और क्रैक जो है वो फिल कर दिए। जैसे कि आपने पहले देखा था, यहाँ बहुत बड़े बड़े जो है वो क्रैक और जो है वो थे पिन होल और जॉइंट्स ओपन थे, तो वो सारे मुकम्मल कर दिए हैं। ये आप देख सकते हैं। टर्मेक्स मार्बल एडिसिव मैस्टिक से जो है वो फिलिंग कर दी गई है। चाइना वरोना क्रिस्टल मार्बल है। बहुत बड़े बड़े जो है वो यहाँ जॉइंट्स खुल गए थे और क्रैक आ गए थे, तो वो सारे जो है वो फिल कर दिए हैं। इंशाल्लाह अब ग्राइंडिंग होगी और इंशाल्लाह ये अब जो है दोबारा वो क्रैक्स और जॉइंट्स जो हैं वो ओपन नहीं होंगे। ग्राइंडिंग और पॉलिशिंग के अलग से वीडियोस बनाऊंगा, तो वो भी डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।